أبا عبد الله يا أبا عبد الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتدأها والصبوغ على إن أسداها وتمام منن ولاها جمع عن الإحصاء عددها ونأى عن الجزاء أمدها وتفاوت عن الإدراك أبدها وندبهم لاستزادتها بالشكر لاتصالها واستحمد إلى الخلائق بإجزالها وثنى بالندب إلى أمثالها ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعزومين المظلومين المنتجبين الأخيار ولعنة الله على أعدائهم الأشرار. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: بسم الله الرحمن الرحيم، ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صلوات پڑھ دیجئے اللهم صل على محمد وآل محمد. ابتداء نام سیدہ سے ہر درود اور ہر سلام مادر حسین تیرے نام بازمت مادر حسین پہ آواز بلند سے بلند در سلوان. عزیزان محترم، سورہ قصص کی پانچویں آیت سے وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، اور ہمارا ارادہ یہ ہے اَن نَمُنَّ، من عربی میں کہتے ہیں احسان کرنے، جنہوں نے ماہ رمضان میں ہر نماز کے بعد دعا پڑھی ہے مُنَّ عَلَيَّ، یعنی مجھ پر احسان کر، بِفَقَاكِ رَقَبَتِي مِنَ النَّارِ، میری گردن کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دے، مُنَّ آزاد کر دے. من احسان، من کا مطلب کیا ہے؟ احسان کرنا. ان نمنا یعنی ہم نے یہ چاہا ہے، ہم نے یہ ارادہ کیا ہے کہ ہم احسان کریں. کن لوگوں پر؟ علی الذین استضعفوا فی الارض، وہ لوگ کہ جن کو روئے زمین پر کمزور کر دیا گیا. کچھ حقائق ہیں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں. ماحول ایسا بنایا گیا کافی عرصے سے کہ جب انسان کسی ریلی میں نکلتا ہے، کسی جلسے میں، کسی جلوس میں، کسی بارگاہ کے آگے، کسی مسجد کے آگے بینر دیکھتا ہے، کچھ جملے ہیں، یہ ذہن انسانی جو ہے ان کو اپنے اندر محفوظ کر لیتا ہے. جگہ جگہ لکھا ہوا دیکھا، جلسوں میں سنا، جلوسوں میں سنا، خاص طور پہ ماہ رمضان کے آخری جمعہ القدس کی ریلی میں گئے، وہاں سنا، ولی امر مستضعفین جہان. سنا ہے نہیں سنا؟ سنا ہے، سب نے سنا ہے. تو اب وہ جب بات سنتا ہے انسان خطیب کی، مولانا کی، تو اس کو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ جی یہ مستضعفین جہان یہ بیچارے فلسطینی ہیں جو فلسطین میں رہ رہے ہیں، اور ولی یہ امر جو ہے اس کا بھی ایک کانسیپٹ اس نے اپنے ذہن میں بنایا ہوا ہوتا ہے. لہذا جب بھی یہ ولی آیت پڑھی جاتی ہے تو اس کے ذہن میں جتنے اول جلول افراد ہیں سب آتے ہیں. سب آتے ہیں، لیکن کائنات کی وہ ہستیاں جن کے شان میں یہ قرآن نازل ہوا نہیں آتے تو وہی نہیں آتے. جب یہ آیت پڑھی گئی امام جعفر صادق علیہ السلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تھوڑا سا دیکھیے کانسیپٹس کو بھی کلیئر کیجئے، فضائل پڑھے جائیں گے، تھوڑی سی حقیقتیں ہمارے ذہنوں میں آشکار ہونی چاہیے. مستضعف کون ہے؟ مستضعف جسے کمزور کر دیا گیا، وہ جو اسرائیلی کی گولیاں کھا رہا ہے فلسطینی بیٹھا ہوا، کیا وہ مستضعف ہے؟
वो जिसको राशन नहीं मिल रहा मांगने पर क्या वो मुस्तज़फ है? मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, वो जो जॉबलेस है क्या वो मुस्तज़फ है? वो जो दर बदर इधर से उधर फिर रहा है उसे कुछ नहीं मिल रहा क्या वो मुस्तज़फ है? मुस्तज़फ जिसे कमजोर कर दिया गया और उसने भी कबूल कर लिया, मैं कुछ कहना चाह रहा हूँ, उसने भी कबूल कर लिया, ये वो मुस्तज़फ है जो कायनात की, कल भी मैंने जुमला का, सारी कुदरतें अपनी मुट्ठी में रखता है। हसन और हुसैन को देखा है, जुमलों को ये विरासत नबूवत के ज़ेहन में अपने ज़हनों में महफूज कीजिएगा, इस खमसे का पैगाम मेरी तरफ से यही है। हसन और हुसैन को देखते थे और रोते हुए रसूल कहते थे, अंतुमुल मुस्तज़फून बादी, मेरे बाद मुस्तज़फ तुम हो, कमजोर तुम्हें किया जाएगा। मौला अली को मदीने में, मक्का में मुख्तलिफ मकामात पे अकेले कभी मुलाकात हो गई, अमालिये तूसी, अमालिये सदूक, बहर अनवर गले से लगा देते, बे अबियल वहीद, बे अबियल फरीद, मेरा बाबा कुर्बान हो अकेले अली पर, मेरे बाबा कुर्बान हो तन्हा अली पर, मेरे बाबा कुर्बान हो मज़लूम अली पर, या अली अंतल मुस्तज़फ़ो बादी, मुस्तज़फ़ तुम हो। ये आयत जब पढ़ी गई, मौला ने कहा फीना नजलत, हमारे बारे में नाजिल हुई है। और आयत का तर्जुमा अगर मुकम्मल हो जाए तो बात वैसे ही वाज़े हो जाती है। अल्लाह ये कह रहा है, हमारा इरादा ये है कि हम एहसान ऐसे करेंगे कि रूए जमीन पर जो कमजोर कर दिए गए उनको इमाम बनाएंगे। तवज्जो चाह रहा हूं, उनको इमाम बनाएंगे। कभी हो सकता है जो नारा हैदर कराची में लगा रहा हो वो फलस्तीन में बैठे नासिबी को अपना इमाम मान ले, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो मुमकिन ही नहीं है। लिहाजा ये तर्जुमे मत कीजिए कि जी वो कमजोर हैं और उन्हीं को हुकूमत मिलेगी, उन्हीं को इमामत मिलेगी, नहीं, वो कमजोर जिन्हें किया गया उन्होंने अल्लाह के इज़्ज़त से माना है। वो चाहे तो पलक झपकने से पहले कायनात को उलट कर रख दे, वो नहीं, उनके नौकर चाहे तो उलट सकते हैं, वो तो फिर वो है, वो तो मालिक है इस जहान के, वो जो करना चाहे करें, लेकिन मुस्तज़फ है, अल्लाह की रजा पर राजी है, खुदा ने कहा है इसलिए माना है। रसूल अल्लाह का हुक्म था, अल्लाह की तरफ से ये पैगाम आया है या अली का, मैं सब्र करूंगा। अली से बड़ा साबिर कोई है? कोई नहीं। वल्लाहे इन्नी लअस्बिरु हत्ता यअजिज़ अस्सब्रु अन सब्री, जो दीवान मंसूब है अमीर कायनात की तरफ, उसमें से एक शेर मौला का, मौला कहते हैं मैं इतना सब्र करूंगा, इतना सब्र करूंगा कि सब्र भी थक जाएगा। या अली, सब्र ऐसे होता है? आप जरा देखिए, मैं थोड़ा सा ताकि आयत वाज़े हो जाए, मुस्तज़फ कौन है? खुदा रा इधर उधर फजूल बातों में मत चाहिए, मुस्तज़फीन फकत अहले बैत हैं, इमामत इनकी होगी, विरासत इनकी है, इनके अलावा कोई इमाम नहीं, इनके अलावा कोई वारिस बनने का हक नहीं रखता। रसूल अल्लाह का, रसूल अल्लाह का वारिस कौन? अली इब्न अबी तालिब। रसूल अल्लाह के बाद इमाम कौन? अली इब्न अबी तालिब। रसूल अल्लाह के बाद हाकिम और जानशीन और खलीफा बिला फज़्ल कौन? अली इब्न अबी तालिब। अमीरुल मोमिनीन कौन है? अली इब्न अबी तालिब है। जो शिया अली है वो अमीरुल मोमिनीन फकत अली को मानता है। अली इब्न अबी तालिब के अलावा मोमिनों का अमीर कोई भी नहीं है। वो और होंगे जो हर ऐरे गैरे को जो है अमीरुल मोमिनीन कहते हैं। हमारे पास तो अमीरुल मोमिनीन बहुत ही पर्टिकुलर है, बहुत ज्यादा खास है, इतना खास है कि हम अली के अलावा मौला हसन को भी अमीरुल मोमिनीन नहीं कहते। मेरे बुजुर्ग जानते हैं, मेरे नौजवान दोस्त भी जानते होंगे, मैं छोटे बच्चों के लिए चंद जुमले पढ़ने लगा हूं, इस अकीदे को महफूज कीजिए, अमीरुल मोमिनीन फकत अली इब्न अबी तालिब। और कब से अमीरुल मोमिनीन? फिरदौस अल अखबार दैलमी अहले सुन्नत की किताब है, लिखा सुमिया अली अमीरुल मोमिनीन व औदमु बैन अर रूह वल जसद।
अली को अमीरुल मोमिनीन उस वक्त कहा गया जब आदम के पुतले में रूह दाखिल नहीं हुई थी, उस वक्त अमीरुल मोमिनीन। क्या कहने, ये नहीं कि जी गदीर खुम में ऐलान किया था तो जी उस दिन से अमीरुल मोमिनीन बन गए, जब आदम आदम नहीं थे अली अमीरुल मोमिनीन। तो हाथ है या नहीं, जब आदम आदम नहीं थे अली अमीरुल मोमिनीन, अली के अलावा कोई इस कायनात में, थोड़े थोड़े मैं जल्दी जल्दी गुजर जाऊंगा, ज्यादा तफसील में नहीं जाऊंगा, ताकि थोड़ा सा इस पैगाम को, विरासत नबुवत है और नबुवत की विरासत में ये अलकाबात सिर्फ अली को मिले हैं, या अली अंतस सिद्दीकुल अकबर, या अली अंतल फारूकुल आजम, सिद्दीक अकबर आप है, फारूक आजम आप है, या अली अंत अमीरुल मोमिनीन बादी, मोमिनों के अमीर आप है, सिर्फ अली इब्न अबी तालिब के लिए। अजीब अजीब रिवायतें नकल हुई हैं, सुनने से ताल्लुक रखती हैं। एक शख्स ने आकर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, मौला को शिया था, मौला का मानने वाला था, मोहब्बत करने वाला था, आकर सलाम किया। देखिए विरासत नबूवत को जहन में रखिएगा, विरासत नबूवत में एक खास लफ्ज़ आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ जो ख़ास है मौला के साथ। उसने आकर सलाम किया, शिया है, चाहने वाला है, मवाली है, कहने लगा अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन, इसको सलाम किया छठे मौला इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को। फ़क़ाम अला क़दमै, ताबीर रिवायत यह है, मौला बैठे हुए थे, पंजों के बल खड़े हो गए, पंजों के बल समझते ना इंसान जब सुरहत से फौरन खड़ा हो, कैसे खड़ा होता है, खड़े हो गए, कहने लगे मह, मह का मतलब अपनी जबान को लगाओ, ये लकब सिवाय अली अमीरुल मोमिनीन के किसी के लिए नहीं। जिस किसी ने, मैं ढका छुपा तर्जुमा करूंगा, जिस किसी ने अली के अलावा इस लकब को माना अपने लिए, उसका काम या तो हो चुका है या होगा, इससे अच्छा तर्जुमा मैं नहीं कर सकता। ये मैंने बहुत हल्का तर्जुमा किया, मौला के जुमले सख्त थे, मैं मेंबर से नहीं पढ़ सकता, मौला के जुमले इससे भी सख्त थे, कहा कि या तो उसके साथ ये फ़ियाले हराम हो चुका है, और अगर नहीं हुआ उसने एक्सेप्ट किया तो हो जाएगा। कितनी गंदी चीज़ है ये दुश्मनी आली, यानी इधर दुश्मनी बंदा शुरू करता है, डोज अगले दिन तैयार है, जुमले की कदर नहीं की आप लोगों ने, फौरन ही अल्लाह की तरफ से रद्द अमल तैयार है। उसने हैरान और परेशान होकर कहा कि मौला ये बताइए जो आखिरी हस्ती आएगी सरकार कायम इमाम ज़माना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे नौजवान दोस्त इन जुमलों को महफूज करें, मौला उनको कैसे खिताब करेंगे, क्या उनको अमीरुल मोमिनीन कह सकते हैं? कहा कि नहीं, उन्हें भी अमीरुल मोमिनीन नहीं कह सकते, सिर्फ अली का लकब। कैसे सलाम करेंगे? तो उनको सलाम ऐसे होगा, अस्सलामु अलैका या बकियतल्लाह, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन फकत अली। और अमीरुल मोमिनीन ये नहीं कि जी नबी चले गए तो अब नबी की जिंदगी के बाद अली की अमीरी का आगाज होगा, ऐलान तो गदीर में हुआ था, अमीरुल मोमिनीन तो आदम से पहले के थे, लेकिन अमीरुल मोमिनीन रसूलल्लाह की जिंदगी में भी अली अमीरुल मोमिनीन। अगर किसी को ताज्जुब है तो वह हाथ बुलंद कर सकता है कि क्या कह रहे हैं। रसूलल्लाह की हयात ज़ाहरी में जब रसूलल्लाह मौजूद थे तब भी अली अमीरुल मोमिनीन। अगर आप लोग आमादा हैं तो मैं रिवायत पढ़ूं, रसूल अल्लाह की हयात में कुछ कहने लगा हूं, उनकी जिंदगी में भी अली अमीरुल मोमिनीन है, मोमिनों के अमीर है। अब बहुत सारे लोगों को इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का हैजा भी है, बहुत सारी बातें तो हम लोग इत्तेहाद के बिल्कुल कायल, लेकिन ऐसे इत्तेहाद को नहीं मानते जिससे हमें विलायत 40 से पीछे हटना पड़ेगा।
हम तो बहुत अच्छे लोग हैं, बड़े शरीफ लोग हैं, हम लोग तो हिंदुओं से भी इत्तेहाद कर लेते हैं। जब हिंदुओं से कर सकते हैं तो जो अली को नहीं मानते उनसे क्यों नहीं करेंगे? दाहिरी तौर पर ठीक है, उनसे भी कर लेंगे, ठीक है। जो अली को खलीफा बिला फसल नहीं मान रहे, कलमा पढ़ लिया, उनसे भी कर लेंगे हम लोग इत्तेहाद। इत्तेहाद ही तो करना है, इत्तेहाद में कौन सा हमने पापड़ बेलने, कम्युनिटी में है, रह रहे हैं, इत्तेहाद है। जी जी इत्तेहाद है। कैसे इत्तेहाद है? सलाम अलैकुम जो टेढ़ा मेढ़ा सलामत, सलाम अलैकुम, वालेकुम सलाम, खुदा हाफिज। एक माशरे में रह रहे हैं, इत्तेहाद है। लेकिन ये कि अगर आप ये कहें कि इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के नाम पे मैं अली को खलीफा बिला फसल कहना छोड़ दूं, मैं वारिस नबी से चेहरा इधर उधर मोड़ दूं और उसको मसलहत का नाम दूं, कुछ भी कहूं, थोड़ा सा मैं अगर आप मेरा साथ दें, मैं इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की तारीख बयान करूं, आऊंगा फिर आऊंगा अमीरुल मोमिनीन के हवाले से रवायत जहन में। लेकिन चूंकि मैंने एक पैगाम देना था यहां रुक कर कि ये इत्तेहाद चला कहां से, इसकी तारीख क्या है। सबसे पहले इत्तेहाद का नारा लगा तो कब लगा? ताकि जो लोग बहुत ज़्यादा इत्तेहाद का राग मुख्तलिफ सुरों में अलापना शुरू कर देते हैं वो मुतवज्जे रहें कि वो कितनी गलीज हरकत कर रहे हैं, कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं अगर इमाम ज़माना को नाराज़ कर रहे हैं। सारी ज़िंदगी तवज्जो से सुनिएगा मैसेज, इत्तेहाद की तारीख आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ ताकि फिर दोबारा उसी मसले पर आऊँ कि अमीरुल मोमिनीन हयात रसूल में भी अमीरुल मोमिनीन थे, चाहे कोई इत्तेहाद के नाम पर ना माने लेकिन थे। सारी जिंदगी रसूल ने बयान किया, मेरा भाई दुनिया में भी अली, आखिरत में भी अली, बाबे मदीनतुल इल्म अली, बाबे मदीनतुल फिक अली, नूरानी चेहरे वालों का सरदार अली, हाकिम अली, काजी अली, मेरे बाद मुश्किलात का हल करने वाला अली, परेशानी हो तो अली के पास जाओ, गिरफ्तारी में हो तो अली के पास जाओ। लोग रसूल से कहते थे या रसूल अल्लाह ईसा मुर्दे जिंदे करते थे, आप भी कर दीजिए, कहा मैं नहीं, अली से करवा लो। हर जगह पर ले जो अली से करवा लो, अली को अपनी अबा उड़ा दी, कहा मैंने अबा उड़ा दी, अली मुर्दा जिंदा कर देगा, वाकयात मौजूद है, मैं अभी उन वाकयात में नहीं जा रहा, अली या अली जाके कर दो। या रसूल अल्लाह फला नबी ये करते थे, अली करके दिखा दो जाकर। या रसूल अल्लाह फला नबी का ये मौजूदा था, अली भी करके दिखा दो। हर मकाम पर अली को आगे रखा। जब रसूल ने एक पॉलिसी के तहत हर जगह अली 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 करवाया, अब लोगों के जहन में बैठ गया था कि अगर नबी के बाद कोई नबी का जानशीन है तो वो अली है। थीम समझ में आ रही है? सारी जिंदगी अली करवाया, सारी जिंदगी बात बात पे, जब कोई फजीलत हो, जब कोई वाकया हो, यहाँ तक कि लोगों को बुरा लगना शुरू हो गया था, कहते थे अली के अलावा इनको कोई नजर ही नहीं आता। अली के अलावा कुछ नजर न आना भी सुन्नत नबी है। आबाद रखे, कुछ नजर नहीं आता जी अली के अलावा। सारी जिंदगी नबी ने अली अली किया। अब जब एक साहब थे यमन के रहने वाले, वो तजारती उम्र में आते जाते रहते थे और सारी जिंदगी सुनते रहे बस अली बस अली बस अली, ये अली की फजीलत हो, अली की फजीलत, दुनिया भी अली, उखरा भी अली, उखरा भी अली, अली अली। जब रसूल अल्लाह की शहादत हुई और रसूल अल्लाह इस दुनिया से चले गए तो ये शख्स जिसने सारी जिंदगी अली नहीं सुना था, यमन गया हुआ था, अल्लामा मजलिसी ने बिहार में लिखा, तारीख पढ़ रहा हूँ इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की, यमन से वापस आया तो देखा कि माजरा ही कुछ और, या तो पंजाब में कहते हैं आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, हालात अजीब वगरीब, उर्दू में खैर मुस्तमल नहीं है इतना, उदबा और शायर हजरात यहाँ बैठे हैं, लेकिन ये वहाँ पंजाब में रहने की वजह से कुछ जुमले बार बार जहन में आ जाते हैं। वाह वाह क्या कह रहे हैं, हालात बिगड़े हुए, हालात बुरे हैं, सूरत हाल अजीब व गरीब है। इसने एक दिन मदीना की किसी गली में खलीफे दुहुम को पीछे से थपकी दी, सरकार हाँ कभी क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, नबी तो सारी जिंदगी आपको गदीर याद है, आपने जब कहा था अस्बहता मौलाया व
व मौला कुल मुमिनिन व मुमिना। और जब रसूल ने ये कहा था सल्लमु अला अली बि इमरतिल मुमिनीन, अली को हर हर बंदा आकर अमीरुल मुमिनीन कह कह कर सलाम करे, आपने भी किया था अस्सलामु अलैका या अमीरुल मुमिनीन, मैं आपके पीछे ही खड़ा हुआ था। आपने कहा था अली अस्सलाम अलैका या अमीरुल मोमिनीन, आज अमीरुल मोमिनीन को आपने एक हुजरे में बैठा दिया, साइड पर कर दिया, खुद बड़ा जमा हो गए गद्दी पर, क्या तरीका। जवाब सुनिए और रोइए, जवाब सुनिए, जवाब सुनिए और सब धुनिए। का मसला यह है, हमने अली को इसलिए खलीफा नहीं बनाया क्योंकि अगर अली को खलीफा बनाते तो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन पारा पारा हो जाता। पैगाम पहुंच रहा है, पैगाम पहुंच गया है। क्योंकि जुमले सुनिए दाद, आप लोगों ने दी, मैं चाह रहा हूं कि ये अजहान में आपके मुंतकिल हो जाए और महफूज हो जाए चीजें। क्योंकि अली ने किसी के चचा को मारा, किसी के खालू को मारा है, किसी का बाप मारा है, किसी का भाई मारा है, तो अगर अली को खलीफा बनाएंगे तो मुसलमानों में इत्तेहाद नहीं होगा। लिहाजा इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का तकाजा ये है, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के नाम पर अली के हक को गसब किया गया था। अब जो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का नारा लगा रहे हैं वो जरा माजी में झांक कर तो देखें, उन झरोकों में जरा कुछ निगाह तनाज व तमाज तो डाले, जरा देखें तो हुआ क्या था। ये इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की तारीख है, जिस इत्तेहाद के चक्कर में अली इब्न अबी तालिब को अलग कर दिया कि अगर अली को खलीफा बनाया गया तो मुसलमानों में तफरीका हो जाएगा, फूट हो जाएगी। हमारा कहना यह है कि इत्तेहाद अगर है तो सिर्फ विलायत अली पर है, इत्तेहाद अगर है तो सिर्फ अली बिन वलीउल्लाह पर है। कितने बदबख्त हैं वो लोग जो शियों से सारा साल लड़ते रहते हैं, इत्तेहाद का जब मौका आता है तो इधर उधर मुंह मार रहे हो। उनको इत्तेहाद के लिए कोई मौलाई नजर नहीं आता, उनको अपनी गली में बैठा हुआ पड़ोस में शिया नजर फला इब्ने नहीं मालूम पता नहीं आगे क्या, उनसे इत्तेहाद करो, उनसे इत्तेहाद होना चाहिए, वक्त की जरूरत है। और शियों के खिलाफ फतवे दे रहे हैं, शियों से लड़ रहे हैं, ये लोग जो ऐसा कर रहे हैं उनको जवाब देना होगा। जो पैसे के चक्कर में, जो नामो नमूद के चक्कर में, जो नुमाइश के चक्कर में इमाम जमाना को नाराज कर रहे हैं, तुमने बैठना है, तुमने हाथ मिलाना है, मोमिन से हाथ मिलाओ। कितने मेरी इस सिनफ के लोग अमामे वाले थे, आप लोग घबरा तो नहीं रहे मैं बातें कर रहा हूँ, पता चला सोच रहा हूँ कि आज तो यार आज तो आज तो मजलिस अटेंड कर लिए, कल किसी और बारगाह में जाएंगे। ये तो नहीं, ये हकायक हैं जो जहन में होने चाहिए। मेरी सिनफ वाला हो यही लिबास हो, अमामा यही है, दाढ़ी भी अच्छी सी रखी हुई, खूबसूरत सी, माशाल्लाह माशाल्लाह, मौलाना साहब क्या नूरानी चेहरा, उसका बात तो देखो क्या कर रहा है। हो सकता है उसका होम्योग्लोबिन कम हो, इस वजह से तुम्हें नूरानी लग रहा है। उसके खून के जो है ना मसले मसाइल हो, कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, यरकान ज़दा हो, तुम्हारी आंखें खराब हैं, तुम्हें नूरानी लग रहा है। अमीरुल मोमिनीन का इरशाद है अलमरु मखबूउन तहता लिसानिह, इंसान अपनी जबान के नीचे छुपा हुआ है। देखो तो वो बोल क्या रहा है, जब वो बात ही 100% गलत कर रहा है, भले कोई भी हो, जब बात ऐसी करेगा जो मौला के खिलाफ जाएगी तो फिर सुनने की जरूरत। अमामे वाला करे, जिना कैप वाला करे, या बगैर टोपी वाला करे, या टोपी वाला करे, जो भी हो, जब गलत बात करेगा तो हमने नहीं मानी, हमने तस्लीम किसी हाल में नहीं करनी है।
ना उसको हम दाद देंगे ना बाबा करेंगे, हुआ करे जो भी है, हमारे लिए मोहतरम वो है जो एहतराम शाइरुल्लाह करता हो, जो हमारे मुकद्दसात का एहतराम करता हो। अभी माशरे में एक अलग कैटेगरी है बिल्कुल, ये सिन्फ नाजुक और सिन्फ सालिस से भी हट के अलग कैटेगरी, बिल्कुल एक अजीब गरीब कैटेगरी, जिन लोगों को अपने मुकद्दसात आप बताएंगे, जुलजना जुलजना उसका एहतराम नहीं है, आलम उसका एहतराम नहीं है, आज़ादार के लिबास का एहतराम नहीं है, मातमी हलके का एहतराम नहीं है, मजलिस आज़ा का भी ख़ास एहतराम नहीं है, मिंबर हुसैन का भी ख़ास एहतराम नहीं है, ये आलम जो मेरी हिफाजत के लिए यहाँ लगे हुए हैं इनका एहतराम नहीं है, ये हमारे जितने मुकद्दसात हैं उनको मोहतरम नज़र नहीं आते। लेकिन कहते हैं मुकद्दसात अहले सुन्नत की तौहीन नहीं होनी चाहिए, तवज्जो है या नहीं? ये कौन सी कैटेगरी है हमारी समझ से बाहर है? ठीक है मान लेते हैं कभी कभार गधे को भी बाप बनाना पड़ता है, ठीक है जी, मुकद्दसात की तौहीन नहीं करनी चाहिए, महाराजे ने कहा सर आंखों पर नहीं करनी चाहिए, लेकिन ये कि अपने मुकद्दसात उनको भुला देना, ये कहां का इंसाफ? जिनको अपनों के फजाइल नहीं पढ़ने आते, एक मजलिस पढ़वा के देख लीजिए, ठीक है अम्मी? उनसे आप गैरों के फजाइल सुनिए, गैर भी परेशान है कि शायद तो कहां से आएगी। मैं जुमला अर्ज कर रहा हूँ, मेरा जुमला नहीं, मेरी कोशिश होती है जो बयान करूँ हदीस मासूम की रोशनी में हो। जिसने दुश्मन अली की तारीफ की उसकी आकिबत बर्बाद हो जाए। अबू मुस्लिम खुरासानी, आज की मजलिस इन्हीं बातों की नज़र है और ये बड़े बड़े पैगाम से इनको महफूज कीजिए। हदीकत शिया मुल्ला मुकद्दस अरदबेली की किताब है, आँख से देख कर आज ही पढ़ी, आज बयान कर रहा हूँ। अबू मुस्लिम खुरासानी कौन था? जिसने बनु अब्बास के लिए आलम उठाया, ठीक है, नारा स्लोगन्स क्या थे, शार क्या था जी, हम एहतराम सादात को बहाल करेंगे, बनु उमैया का बेड़ा गर्क करेंगे, बनु उमैया ने जो है खून हुसैन में हिस्सा डाला है अपना, हम खून हुसैन का इंतकाम लेंगे और हम जो है सादात को और बनु अब्बास को जो है हकूमत में लाएंगे और अब एहतराम सादात बहाल होगा, अली वालों को जमा करेंगे, चारों तरफ अली के फजाइल होंगे, उनके नारे थे। शिया आपको पता है होता है सादा है, उसके जुलूस में आप एक सबील लगा दें वो कहते हैं इनसे बड़ा भला ही नहीं, एक सबील लगा दें, खैर बड़े मौलाई हैं, क्या किया जी सबील लगा दिए। शियों का तो हाल ये कदीमी है, ये 1400 साल से शिया बड़े खुश, भाई अब अपना स्टैंडर्ड हाई होने जा रहा है, हालात बेहतर होने जा रहे हैं। आया एक शख्स इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद, कहने लगा मौला अबू मुस्लिम, अबू मुस्लिम, अबू मुस्लिम, क्या कहने अबू मुस्लिम के, वाह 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 अबू मुस्लिम, सुभान अल्लाह अबू मुस्लिम। बोलने का क्या हो गया? कहा ये है दास्तान, ये सिलसिला है, ऐसे नारे हैं। मौलाना का हमारे पास हमारे दोस्तों की भी एक फहरिस्त है, इंडेक्स पूरी तैयार है, और एक दुश्मनों की भी फहरिस्त है। अबू मुस्लिम का नाम हमारे दोस्तों में नहीं बल्कि दुश्मनों में, ठीक है, मैं पूरी रिवायत नहीं पढ़ा, एक जुमला क्योंकि मैंने आगे जाना है। ये सिर्फ उन लोगों के नज़र है जो अमामा लगा कर, जो मुख्तलिफ होलियों में आकर दीन के चेहरे को बिगाड़ना चाह रहे हैं। मौला का जुमला मेरा एक लफ्ज नहीं है, का मन मदहहुम फकद ज़म्मना, मर जाए इंसान इस जुमले को सुनने के बाद, अगर किसी दुश्मन अली के बारे में छोटी सी बात भी तारीफ के लहजे में कहे। मौला ने कहा जिसने उनकी मदह की, उनकी तारीफ की, वो याद रखे उसने हमें बुरा कहा। मन मदहहुम उनकी मदह, ज़म्मना उसने हमारी मजम्मत की है, जो मनशए खैरात हैं, जिनके घर से हर खैर चला है, उनके दुश्मन की जब तुम तारीफ कर रहे हो, जिसके बारे में मौला ने ये कह दिया कि वो मंबए रज़ाइल है, वो रजीलतों का मस्दर है,
फजीलतें इधर हैं, रजीलतें उधर हैं, फजाइल इधर हैं, रजाइल उधर हैं, अच्छाइयां इधर हैं, बुराइयां उधर हैं, खैरात इधर हैं, सैयात उधर हैं। तुमने तारीफ जब की उसका नतीजा, मैं नहीं कह रहा, मैं कौन होता हूं कुछ कहने वाला, मौला ने कहा, समझ जाओ। आपने देखा जिन्होंने ये काम किए कैसी लानत पड़ी उन पर, जो मौला की शान में गुस्ताखी करे। अब कुछ गुस्ताखियां डायरेक्टली होती है, कुछ इनडायरेक्टली होती है। इनडायरेक्टली है कि जी दुश्मन अली की तारीफ हो रही है, जिसने दुश्मन अली की तारीफ की वो याद रखे वो अली को नऊज़ु बिल्लाह बुरा समझ रहा है। मैं नहीं कह रहा, छठे मौला ने कहा, किताब का हवाला दे दिया, हदीकतु शिया। ये किस चक्कर में सारे काम हो रहे हैं, इत्तेहाद बैनल, कितना बुरा मर्ज है, मर्ज भी ला इलाज है, इसका कोई इलाज अभी तक तो दरी, कोरोना का मुमकिन है आने वाले वक्तों में हो जाए, इसका मुश्किल है क्योंकि 1400 साल से कोई अभी तक कुछ दरियाफ नहीं हो सका है। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के चक्कर में अपने अकीदे से पीछे हटना, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के चक्कर में दुश्मनों की तारीफें करना, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के चक्कर में और वो काम करना जिससे मौला नाराज़ हो रहे। इत्तेहाद का माना क्या, ये भी सुन लीजिए, मौला ने वाज़ेह तौर पर कहा, पूरा ख़त मौजूद है, मैं हवाला दे रहा हूँ लेकिन पूरा ख़त नहीं पढ़ सकता, वो एक अशरे का मौजू है, मैं सिर्फ इशारे करके आगे निकलूँगा। मौला ने कहा उनके जनाजों में जाओ तुम अगर कभी जाना पड़े, लेकिन जहाँ शियों के लिए चौथी तकबीर में दुआएं करते हो खैरात की, हसनात की, अच्छाई की, वहाँ लानत बेशियाना है। मौला ने कहा मैं नहीं, एक दुश्मन अली है उससे हमारा क्या लेना देना, लेकिन जाओ जरूर, क्योंकि लानत भेजना भी तो एक इबादत है, तो बाय से सवाब है। अब लोग एक जगह मैंने कह दिया जी लानत भेजना है इबादत है, तो एक साहब भिड़ गए आगे मजलिस के बाद, अब बहुत बुरा भिड़ है कि आपने तो आज सरकार लानत को इबादत कह दिया। मैंने कहा ज़ियारत आशूरा पढ़ लीजिए, कौन से जुमले, अल्लाहुम्मा इन्नी अतकर्रबु इलैका, जहाँ बिल वलाया है वहाँ आगे बिल बरा भी दिया हुआ है, बारेला मैं तेरे करीब होता हूँ, तुझसे नज़दीक होता हूँ, विलायत से तो होता ही हूँ, बरात से होता हूँ, यानी लानत भेज कर भी उनका कुर्ब हासिल हो सकता है, तो इबादत तो हो गई। कहने लगे नहीं ये कैसे हुआ, मैंने कहा भाई जो नहीं भेजता उस पर भी लानत है, ये तो, कहने लगे ये तो हद ही हो गई, तो हद ही हो गई। मैंने कहा मैंने थोड़ी कहा है, इमाम मोहम्मद बाकिर जो आले मोहम्मद के नाम पे मिंबर पे आया है, अगर वो आले मोहम्मद की तरफ से बात ना करे तो उसको बात करने का हक, जोश में जज्बे में नारा लगा देना और होता है, जो लानत नहीं भेजता उस पर भी लानत। बहुत सारे आप लोगों ने सुना होगा ये हदीस मासूम है, बिहार अनवार अल्लामा मजलिसी, मन तअस्समा अन यलअना अला मन अलैहि लअनतुल्लाह फअलैहि लअनतुल्लाह, जो किसी ऐसे पर लानत में कतराए, किसी ऐसे पर जिस पर अल्लाह पहले ही लानत भेज चुका है, वो किसी ऐसे पर लानत भेजने में शर्म का इजहार करे जिस पर अल्लाह ने पहले ही भेजी हुई है, मौला फरमाते फिर इस पर भी अल्लाह की लानत पड़ती रहती है। जिन पर हम लोग लानत भेजते हैं उन पर तो सारी जिंदगी आप भेजते रहिए, कुछ भी उनके जुर्म की सजा बन सकती है, करोड़ हाल लानतें भेजी जाए, जिन्होंने आइम्मा को नाराज़ किया हो, जिन्होंने रसूल अल्लाह को नाराज़ किया, उनके तो सजा तो अल्लाह ही देगा। ये तो हम लानत ही भेजते हैं आले मोहम्मद की मोहब्बत में भेजते हैं, क्योंकि हम आले मोहम्मद की लोग हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं, उनके नाम का नारा लगाते हैं, जो उनका दुश्मन है लानत भेजते हैं। तो इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन जरा समझ लीजिए हमारा क्या कॉन्सेप्ट है, जाना जरूर है, छोड़ना नहीं है, जाइए।
ये करके आ जाऊंगा, और मिलना मिलाना है बिल्कुल मिले मिले, उनकी मजालिस में बैठे, बैठक में बैठ के गपशप भी करें, लेकिन जर्रा बराबर दिल में सॉफ्ट कॉर्नर नहीं आना चाहिए। ये हमारे हैं जो गैरों से जो है इतनी उनकी उल्फत बढ़ जाती है, इतनी मोहब्बत, इतना प्यार, पता चला उनके जनाजे में उनका सगा भाई नहीं रो रहा है, ये मोटे मोटे आंसू बहा रहा है। अब भैया वो दुश्मन अली है, तुम अली वाले हो, किधर जा रहे हो? और अब जो मुझसे थोड़े एज में कमतर हैं लेकिन जवान में उन्हीं की तरह, उनके लिए पैगाम, अगर आप लोग राजी हो तो मैं अर्ज करूँ, ज़रा सलावात पढ़िए और थोड़ा सा पानी मुझे दे दीजिए। देखिए ये मेंबर आल मोहम्मद है, इस मेंबर का यही पैगाम है, हमारी दोस्तियां अली की औलाद अली के दम से हैं, हमारी दुश्मनियां भी उन्हीं के दम से हैं। ये जो मजलिस में बैठकर के नारे लगाता है जी नारा, और इतनी लंबी सांस के खतीब कहता है मेरा टाइम भी ये ले गया, हैदरी पता चला जी, पब्लिक ने खड़े होकर कहा या हाजी, उसके बाद आगे आगे हर चीज़ में चंद दिन बाद मेरे पास आया, यही जो सबसे आगे आगे नारे लगाते हैं, यहाँ की बात नहीं करूँ कहीं और की बात करूँ, वाला आप सबको सलामत रखें, कमला निकाह पढ़ा दीजिए। चलो कौन है? नाम ऐसा लिया कि वही मतली होने लगी। तुम्हारी तो मोहब्बतें ही अली के दम से थी, तुमने कैसे शरीक हयात किसी ऐसी को बना लिया? वो किसी खतीब ने कहा, अब मैं ना नाम लेने का आदी हूं लेकिन मैं बात करने का आदी हूं पूरे भरपूर तरीके से। उनसे पूछा गया जी भाई शियों में और सुन्नियों में शादी क्यों नहीं हो सकती? कहने लगे असल में मसला ये है, इसलिए नहीं हो सकती, ये कल्चर डिफरेंस है, जिस तरह पंजाबी और पख्तून में नहीं होती है और सिंधी और बलोची में नहीं होती, इस तरह बैनी व बैन अल्लाह आप अली वाले के ये मसला है। बड़ी शादियाँ हुई हैं, बड़ी बेहतरीन ज़िंदगी गुजरी है पंजाबियों में, सिंधियों की हुई हैं सिंधियों की पंजाबियों में। कहने लगे शिया सुन्नी का ये मसला है, खुदा की कसम ये मसला नहीं है, भले किसी भी मेंबर से आपको ये बताया जाए गलत बात है। हर मर्ज के जी महाराजे इजाजत देते हैं, भाई महाराजे की बात तो पूरी सुनो, महाराजे कहते हैं कि अगर ईमान को खतरा न हो तो जायज़ है, जो आते ही ये फसाद मचा दे कि मेरे घर में मजलिस हुसैन न होगी, इससे बड़ा फतना और फसाद क्या है? जिसको जिक्र अली पसंद ना हो, जिक्र अली करो तो वो गौस पाक के कसीदे पढ़ने लग जाए, मरज है ये। मैं यौम हुसैन से खिताब कर रहा था, यही एमक्यू वालों ने बुलाया था यौम हुसैन में मुझे, अब वहाँ खिताब कर रहा हूँ, एक हमारे दोस्त जिले कर गए थे, उन्होंने जोरदार नारे हैजी लगाया, तो एक बंदे की चेहरे की रंगत में देख रहा था, उसने उसको देखा नारे हैजी लगाया, खड़ा हो गया, कहने लगा नारे गौसिया जोरदार लगाया, दो तीन दफ़ा लगाया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कोई जवाब देने वाला ही नहीं था। कुछ लोगों का ये मिजाज है, मेरे नौजवान दोस्त दस से अदब जोड़ कर फिर मैं कहूँगा दहली से अली चाट कर ये जुमले कह रहा हूँ, अपनी जबान से चाटने के बाद ये जुमले आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूँ, खुदा रा किसी दुश्मन अली को अपनी जिंदगी का शरीक हयात मत बनाओ। दो दिन की मोहब्बत है उसके बाद शक्ल देखना, एक दूसरे की गवारा नहीं करते, क्योंकि तुम्हारी मिट्टी बनी है उनकी बची हुई मिट्टी से। वो जो यजीद से मोहब्बत करते हैं उनसे तुम्हारी मोहब्बत हो ही नहीं सकती, अगर कभी मिल भी गए तो बनेगी नहीं, लिहाजा फजूल की बातों में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बुजुर्गों की बात मानिए और जो मेंबर से बयान हो रहा है इसको सुनिए। मासूम ने फरमाया गुद्दू अबसारकुम तरौना अलअजाइब, अपनी निगाहों को नीचा रखो, हम तुम्हें अजाइबात दिखाएंगे, अपनी निगाहें तो पाकीज़ा करो। मौलाना साहब मजलिस में बैठता हूँ, आपने बड़े अच्छे मसाइब पढ़े, सब रो रहे थे, आप भी रो रहे थे, मुझे रोना नहीं आ रहा था। मर्ज भी तुम्हारा है, इलाज भी तुम्हारे पास है,
अपनी निगाहों को पाकीज़ा बना लो, आंसू खुद खुद आ जाए। नामहरम की तरफ निगाह करना छोड़ दो, आंसू खुद खुद आ जाए। निगाह तो पाकीज़ा करो, हर ऐरे गैरे हर नामहरम पर निगाह। खुदा की कसम जो अली वाली नहीं, जो किसी गैर फिरके की पर्देदार हो, पांच वक्त की नमाजी हो, हाफिज़ा कुरान हो, माँ बाप की मुतिया हो, शौहर की इताअत करने वाली हो, उससे शादी न करना, शिया बेपर्दा से शादी कर लेना। इससे ज़्यादा खुलकर मैं नहीं कह सकता, इससे ज़्यादा वाज़े मुझे कहना नहीं आता। जो दुश्मन अली है, जितनी मोहतरमा हो, जितनी अफीफा शरीफा नजीबा पाकीज़ा, उससे शादी नहीं करना। अपनी बेहिजाब हो कर लो, ज़्यादा से कोई मसला नहीं। अली वाली है सुधर जाएगी, जो उधर वाली है ना सुधर। शफात हो जाएगी, पता चला कल को मैदान हैशर में मियां इधर और एक रिवायत की जहमत दूंगा और बात आगे बढ़ जाएगी। इमाम जाफर देखता हूँ आप लोगों की समाज का इम्तिहान है, आप लोग इस रिवायत को कैसे सुनते। पैगाम में दो चुका अपने नौजवान दोस्तों को कि खुदा रा ये हरकत न कीजिए, इमाम ज़माना को नाराज़ करती है। खुदा रा अपने मुस्तकबिल की फ़िक्र कीजिए, आज़ादारों की फ़िक्र कीजिए, मवालियान हैदर करार की फ़िक्र कीजिए, ये शादी जो है आप लोगों पर सूट नहीं करती। आप हाली वाले छठे मौला ने कूफा में शादी की, रिवायत मौजूद है किताब फ़ुरूउल काफ़ी किताब तलाक़ में, ताकि देखिए किताब तलाक की पहले दूसरी रिवायत वहीं आपको नज़र आ जाए। मौला ने एक शादी की रिवायत के जुमले हैं कि कूफे वालों ने जब वो ख़वातीन गई तो बताया जी बड़ी हसीन व जमील खातून है, बड़ी मोहतरम खातून है, ऐसी है वैसी है, बड़ा ख़ानदान बड़ा कबीला हसीन व जमील लोग, कूफे का बड़ा नामदार ख़ानदान है। रिश्ता हुआ, ये दर्स है हम सब के लिए, ये इबरत है हम सब के लिए। इस मेम्बर से बयान हो रहा है, कदर कीजिए, ये चीज़ें मेम्बरों से नहीं पढ़ी जा रही। दो से तीन दिन गुजरे हैं शादी को, मौला ने घर में बैठकर अपनी नई शरीक हयात के सामने अली इब्न अबी तालिब के फजाइल पढ़ना शुरू किए। ये भी घरों में लाइए, यानी कि सिर्फ मजलिस में फजाइल सुनने, जहाँ हज़ार बातें करते हैं वहाँ मौला के फजाइल कभी कभी वेद खुद ही बैठ के कर लीजिए। मौला ने फजाइल पढ़ना शुरू किए, अल्लाह अकबर, अपने जवान दोस्तों को जो इधर उधर जो है इनकी निगाहें हैं सुन्नी लड़कियों की तरफ, उनके लिए पढ़ रहा हूँ मैं। मौला ने फजाइल पढ़ना शुरू किए तो उसने कहा कि छोड़िए कोई और बात कीजिए, छोड़िए कोई और बात कीजिए। मौला ने उसी वक्त उसे तलाक दे दी, उसी वक्त। फुरूए काफ़ी किताब उत तलाक जाकर देखिए, उर्दू तर्जुमा बाजार में मौजूद है, नहीं हो तो कल से मुझे मेम्बर पर आने का हक नहीं। उसी वक्त तलाक दी, लेकिन एक जुमला कहकर तलाक दी जो आपको खुश करेगा, और जिनकी निगाहें इधर उधर हैं उनकी निगाहें फिर जाएंगी, इंशाल्लाह फिर जाएंगी। फौरन तलाक दी मेरे मौला ने, ये जुमला कहकर तलाक दी, इन्नी ला अकरहु अन उल्सिका जमरतन मिन जुमरिन नौरे बिजल्दी। तलाक दे दी, क्यों? अली का जिक्र पसंद नहीं आया, फौरन तलाक दी। ये कहकर तलाक दी, मुझे अच्छा भी नहीं लगता अपनी जिल्द के करीब जहन्नम का ईंधन एक लम्हे के लिए रखूं, एक लम्हे के लिए। एक फौरन तलाक दे दी, ये दर्श है मौला का, जो अली वाली नहीं उसके साथ तुम्हारा एक लम्हे के लिए गुजारा। शैतान गालिब आता, शैतान बदबख्त, शैतान वो गालिब आता है, नहीं मौलाना साहब मैं रह ही नहीं सकता, मैं जी ही नहीं सकता। बाबा तुम अली के बगैर नहीं रह सकते, इसके बगैर क्या, जैसे हजारों के बगैर रह, तुम अली वाले हो, तुम कैसी बातें कर रहे हो, मजलिस में जब आ रहे हो यहाँ ये दर्श तो लेके जाओ कि मैंने, इंसान देखता नहीं देखता कितने तहकीक करता है एक शादी के लिए, जो असल चीज़ है विलायत अली उसी को भुला बैठा, जो सारी जिंदगी नारे लगा रहा था, सारी जिंदगी जो मातम कर रहा था वो क्यों ऐसा कर रहा है। चलो दूसरे करें, हमें फिर कहते हैं कि चलो वो तो था ही ऐसा।
जो है ही इतना करीब कि मेरे ही सामने बैठ के नारा लगा रहा है और निकाह भी मुझे भांग ले गया। आप निकाह पढ़ाई हो, खुदा को मानो भाई, हम लोगों को मना कर रहे हैं, वो हम ही से करवा रहे हैं। विलायत अली मेयार है, विलायत अली दिल में है, मैं सदके मैं कुर्बान, मेरी दोस्ती में जान निसार करने को तैयार हूँ। और अगर मोहब्बत अली नहीं, अगर जर्रा बराबर भी दुश्मन अली के लिए दिल नरम किया, यहाँ भी डंडे पड़ेंगे, वहाँ भी, कोई रियायत नहीं हो। तुम अली वाले हो क्या ऐसा कर रहे हो? एक लम्हे के लिए हमने तुम्हें दुनिया में मोहब्बत अली अता की, हमने तुम्हें ताकतवर तरीन चीज, रिवायात के जुमले, किसी के दिल में अगर रई देखा, रई अगर नहीं देखा तो घर में अपनी अम्मी जान से जाकर कहें जो आप सालन में रई डालती हैं वो दिखा दें, और रई का एक दाना लेके अपनी दो उंगलियों के दरमियान रखिए, देखिए दूर से दिखाई भी नहीं देता, सामने बेहतरीन जो आज जो पाँच पाँच छः छः जिसमें सुराख है कैमरे वाले, वो कैमरा आप लगाइए वह तस्वीर खींचे, उस रई की तस्वीर नहीं आएगी, इतना छोटा सा दाना होता है। मौलाना ने फरमाया किसी के दिल में अगर रई के दाने जितनी भी मोहब्बत अली हो, अल्लाह उसको जन्नत में डालेगा। हम सब तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े बड़े हमारे दावे, हमसे बड़ा कोई मुहिब, रई के दाने से तो यकीनन हम सब की मोहब्बत थोड़ी ज्यादा ही होगी, कोई काली मिर्च के दाने जितनी, कोई और शो पर मटर के दाने जितनी, लेकिन मोहब्बत हमारी ज्यादा है रई के दाने से। जाना जन्नत में है तो साथ ऐसे को क्यों रखे जो जहन्नम का ईंधन है? क्यों किसी ऐसे को साथ लेकर चले? करबला वालों ने यही दर्ज किया, मोहब्बत करनी है तो अली के नाम पे, दुश्मनी करनी है तो अली के नाम पे। जो दुश्मन है अली मेरा भी दुश्मन है, जो मुहब्ब अली। ये दीन इतनी आसानी से तो नहीं पहुंचा, इस दीन के लिए हुसैन इब्ने अली ने कुर्बानी दी, इस दीन के लिए इन अय्याम में ज़ैनब कुबरा पर हमले हो रहे हैं, जिसारत हो रही है। आज वो अमीरुल मोमिनीन वाली रिवायत रह गई, वक्त कम है, चुप कर इंशाल्लाह मैं अर्ज करूँ, लेकिन ये चंद जुमले सुन लीजिए आज। कौन ज़ैनब? एक यहूदी है, कहता है मैं 11 साल कूफे में मौलाए मुत्तकियान के पड़ोस में रहा, मैंने एक दिन भी किसी अली की बेटी की आवाज नहीं सुनी। वो ज़ैनब मदीना में अपनी माँ की कब्र की जब ज़ियारत के लिए जाती थी, आगे अली होते थे, दाएं हसन बाएं हुसैन, पीछे मोहम्मद हनफिया, और जब कब्र के करीब पहुंचते थे और कब्र पे बैठते थे, मौला कहते थे हसन बेटे दिया बुझा दो, शराब बुझा दो, मैं नहीं चाहता कि कोई ज़ैनब का साया हो। इतनी नजीबा, इतनी आफीफा। सुन चुके आप लोग रवानगी, बस दो जुमले सुनिए नय्याम के मसाइब। वो बीबी जो मदीना से निकली बड़ी अजमत से निकली, हुसैन इब्ने अली ने खुद सवार कराया, अब्बास ने आगे बढ़ के कंधा दिया सवार कराया, करबला में उतरी तो हुसैन और अब्बास फिर से मौजूद थे, अकबर और कासिम फिर से मौजूद थे, शान और शौकत से खैमों में ले जाया गया। रावी ये कहता है 11 मुहर्रम के दिन, रिवायत नकल हो रही है उम्मे कुलसूम से, बीबी उम्मे कुलसूम ये फरमाती है कि हम 64 बेवाओं बच्चों बच्चियों का जो काफिला था, हमें अब कोई सवार कराने वाला नहीं था। कल तक हुसैन और अब्बास दौड़ रहे थे, अकबर और कासिम दौड़ रहे थे, और मोहम्मद दौड़ रहे थे, अब कोई सवार कराने वाला ना था। जुमले सुनिएगा, मैं और मेरी बहन ज़ैनब ने एक एक बच्चे को एक एक बच्ची को मिलकर सवार कराया। जब सबको सवार करा चुके, आखिर में मैं और मेरी बहन ज़ैनब अकेले रह गए, मेरी बहन ज़ैनब ने मुझे भी सवार कराया। अब दश्त करबला में अकेली रह गई अली। मक्तल का जुमला है, फनजरत यमीनन व शिमाला, एक मर्तबा अली की बेटी ने
दाएं देखा और एक मर्तबा बाएं देखा, शायद ये देख रही हो अभी कहीं से मेरा माज आया, हुसैन उठकर आएगा, कहीं से अब्बास नजर आएगा, लेकिन कोई नहीं आया। एक तरफ लाशें हुसैन है, एक तरफ लाशें अब्बास है। हैरानी और परेशानी के आलम में अली की बेटी खड़ी देख रही है। माल सिद्दैन का जुमला नाका जमीन पर बैठ गया, आजा मेरी शहजादी। जानवर एहतराम कर रहा है, अली की बेटी है, हुसैन और अब्बास की बहन है। सवार हुआ काफिला आगे बढ़ा, माल सिप्तैन के जुमले हैं। एक सफेद ऊंट था, जो हम लोग शबी जुलजना निकालते हैं, अमानिया निकालते हैं, इनका भी फलसफा है, क्योंकि इन जानवरों ने एहतराम किया जब इंसान भुला बैठे थे एहतराम। एक सफेद ऊंट है जिसकी आंखों से आंसू रवा है, रो रहा है, और दूसरे ऊंटों के कान में जा जाकर कुछ कह रहा है। किसी ने सैयद सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन से पूछा, ये बताओ ये क्या कह रहा है? बस ये सुनना था, जो इमामुल बुकाइन था, जो सैयदुस साजिदीन था, ज़ारो कतार रोने लगा, रोते हुए कहा, ये ऊंट दूसरे ऊंटों से कह रहा है, जरा धीरे धीरे चलो, तुम पर अली की बेटी ज़ैनब सवार है, हुसैन की बेटी सकीना और रुकैया सवार है, थोड़ा अली औलादे अली का इहतराम। बड़ी मुसीबत के दिन है ये दिन, बड़ी कयामत के दिन है ये दिन। एक मौके पर एक मरहला ऐसा आया कि सरे हुसैन नोक के नेजा से जमीन पर गिर गया, नेजा जमीन में गड़ गया। रावी आया कहता है, मैंने नेजे को निकालना चाहा, नेजा नहीं निकलता। सरे हुसैन को उठाना चाहा, उठ नहीं रहा। खुदा लानत करे यजीदियों पर। जब ये माजरा हुआ तो एक लईन आगे बढ़ा, सैयद सज्जाद की पुश्त पर एक घोड़ा मारा। कहता है, मुझे इतना बताइए क्या हो रहा है, इस सर क्यों गिर गया है, ये नेजा जमीन में क्यों दफन हो गया है, गड़ गया है? कि सुनना था मेरे मौला ने कहा, हुसैन की बेटी सकीना पुश्त नाका से गिर गई है, जब तक सकीना न मिलेगी काफिला आगे न बढ़ेगा। अजादारों बस ये सुनना था कि ज़ैनब कुबरा ने अपने आप को पुश्त नाका से जमीन पर गिराया और दौड़ना शुरू किया पुरखार मैदान के दरमियान। कहा हो मेरी नाजनी सकीना, कहा है हुसैन की जान सकीना। काफी देर जब दौड़ी तो एक मकाम पर देखा, कोई बुरका पोश बीवी है, सकीना का सर अपने जानुओं पर रखा है, खाक साफ कर रही है। सकीना बेटे घबराना नहीं, पुकार कर कहा कि कौन? बस ये जुमला सुनना था, आवाज आई, ज़ैनब बेटे अपनी माँ फातिमा को न पहचाना, हुसैन के बच्चे बयाबानों में गिरते रहे, फातिमा न पहुंचे तो। अला लानतुल्लाह अलल कौम ज़ालिमीन وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون مارے اللہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما، اپنی دوستی اور دشمنی کا معیار علی ابن ابی طالب کی ذات اقدس کو رکھنے کی توفیق عطا فرما، غیروں میں شادیاں کرنے سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما، اس قدر ہو سکتا ہے ولایت حیدر کرار کا پرچار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اہل بیت کے دسترخوان سے اپنا نمک تک چننے کی توفیق عطا فرمائے، جب تلک اس در پر ہیں کسی اور در سے ہمیں محفوظ فرمائے، واسطہ محمد و آل محمد کا ہم سب کے علم میں عمل میں تقوی میں اضافہ عطا فرمائے، ہماری نگاہوں کو پاکیزہ بنا، سید و شہداء پہ زیادہ سے زیادہ ان ایام میں گریا آہ و بکا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو بزرگ ہمیں ان مجالس میں لے کر آئے ان بزرگوں کا بصد خلوص احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے،
सुभानअल्लाह, बुजुर्गों को भी जिस तरीके से बच्चों के साथ शफकत के साथ पेश आना चाहिए उनको पेश आने की तौफीक अता फरमा। सरकार इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। तमाम वो मरीज जो इन अय्याम में अपनी बीमारी की वजह से मजलिसों में हाजिर नहीं हो सके लेकिन उनका दिल तड़प रहा है मजलिस हुसैन के लिए, बेहक इमाम ज़माना उन सबको शिफाए कामिल व आजिल अता फरमा। हम सबको सरकार के नौकरों में करार दे, सरकार को राजगी रखने की तौफीक अता फरमा। जब तक जिंदा है परचम अब्बास तले मातम हुसैन करने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंत